बहुत से पोल्ट्री फार्मर्स इस वक्त मौसम बदलने की वजह से एक बड़ी परेशानी का सामना कर रहे हैं और वो है उनके बर्ड्स का तेज आवाज में खिचखिच करना। रोजाना मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे कमेंट्स, कॉल्स और मैसेजेस के जरिए ये मसला बता रहे हैं। कभी मुर्गियां सर झटक कर आवाज करती हैं, कभी उनकी नाक से पानी बह रहा होता है। दिन में आवाज कम होती है लेकिन रात के वक्त ये मसला और ज्यादा बढ़ जाता है, जबकि दोनों टाइम में बर्ड्स सेम साउंड करता है। लेकिन फिक्र की कोई बात नहीं है, आज मैं आपके लिए एक आजमाया हुआ बेहतरीन हल लेकर आया हूँ और इसका नतीजा आपको सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल करने पर दिखाई दे जाएगा। आपको सिर्फ 1000 बर्ड्स के लिए ये काढ़ा तैयार करना है। 1 किलो गुड़, जिसे इंग्लिश में जैगरी कहा जाता है, 100 ग्राम लहसुन, 100 ग्राम अदरक, 100 ग्राम अजवाइन, स्वाद अनुसार काला नमक। फिर इसको अच्छे से कूट कर उबाल लें और अच्छे से निचोड़ कर जो मटेरियल बाकी रहे उसको उबले हुए गुड़ के पानी में डाल दें और उसको फिर से दोबारा अच्छे से निचोड़ लें। फिर 2 से 3 घंटे के रात के पानी में इस्तेमाल करें। सिर्फ एक ही डोज में इंशाल्लाह आपको इसका असर देखने को मिल जाएगा। अगर ये रेमेडी आपको फायदा पहुंचाए तो अपने भाई के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको और भी बेहतरीन मालूमात मिलती रहे।